Yes, good afternoon everyone. Welcome to the class. As you people know that we are continuing Europe chapter. So these are the important questions which I have written. Okay, first question you have written from chapter Europe, 5 marks answer, long answers. First question, who was Frederick Soureau? Describe his painting in 4 versions. Question number 2. What was the impact of French Revolution on the other countries of Europe? 5 marks. Question number 3. What was Napoleonic Civil Code 1804? Kya kya kiya tha? What were his reforms? You have to explain in 5 points. Share beta video on. Akshay, camera on beta. Please note down. Now question number 4. What was Napoleonic Civil Code? Akshay, camera on, otherwise I'm removing you. Pushpinder, show me your copy where you have written questions. Show me your copy where you have written 3 questions. Okay. Now the 4th one. Now the 4th one. Next question will be, Akshay, camera on, beta. What was the political condition of Europe? Pushpinder, seedhe baitho. What was the political condition of Europe in mid 18th century? Mid 18th century likho. What was the condition of Europe? What was the political condition of Europe in mid 18th century? In mid 18th century. Next. Describe the role of aristocracy and the new middle class. Describe the role of aristocracy and new middle class. Describe the role of new middle class and aristocracy. Next, Shaurya Pratap, your section A beta, unmute yourself. Your section A. Okay. Pushpinder, your section? Ma'am, C. Okay. Okay. Nandini, your section, beta, unmute kar. Your section?
मैम 10A। ओके ओके, अटेंडेंस लेनी होती ना मैंने। पुष्पिंदर अनम्यूट योरसेल्फ। यस मैम। पुष्पिंदर, व्हाट इज द प्रॉब्लम व्हाइल लर्निंग, व्हाइल अटेंडिंग क्लास? टिक के नहीं बैठ सकते हो आप मैम, सॉरी मैम। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन। What did liberal nationalism stand for? What did liberal nationalism stand for? Explain. इसके साथ ही है बेटा। Explain politically, socially and economically. Explain politically, socially and economically. I'm going to remove Akshay. Sorry Akshay, goodbye. Many times I have warned you. You can't enjoy the lesson. Akshay Garhwal has been removed now. हाँ जी, शौर्य प्रताप अनम्यूट योरसेल्फ। आर यू ओके? यस मैम। अच्छा, सीधे होके बैठो फिर, बार बार कैमरा ऑफ नहीं करना। तनिष, कैमरा ठीक करो बेटा। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन। Mention the main objectives. Mention the main objectives. Mention the main objectives of Vienna Congress, V Capital. Mention the main objectives of Vienna Congress 1815. Mention the main objectives of Vienna Congress 1815. Tanish, camera on. Samir, camera on. Who were revolutionaries? Next question. Who were revolutionaries? Shaurya writing. Who were revolutionaries? Explain the role of Giuseppe Mazzini. Explain the role of Giuseppe Mazzini. Next. What was Greek War of Independence? What was the Greek War of Independence? What was the Greek War of Independence? अब जब जब ग्रीक की वार होगी, ग्रीस की बात होगी, तब तब समझ लेना, ग्रीस वॉज अ वेरी सॉफ्ट एंड वेरी शाई कंट्री, और इसकी सबसे बढ़िया बात थी इसका कल्चर।
okay, Greek War of Independence. Next, what role did language play? What role did language play for provoking nationalist sentiments? For provoking nationalist sentiments. Next, describe the different stages of different stages Describe the process of different stages of the making of Germany. Of the making of Germany. Next. Discuss the process of unification of Italy. Discuss the process of the unification of Italy. Pushpinder noting? Are you writing? Unification of Italy. Next, how Britain became the Great Britain? How Britain became the Great Britain? अब इसमें क्या डालोगे आप? हरलीन अनम्यूट कर जरा. अरुषि को बोलती हूँ. अरुषि अनम्यूट कर. इसमें क्या डालोगे आप? What will you write in this question? Great Britain, Great Britain. जो हिस्ट्री इन द बुक ऑफ हिस्ट्री वेयर द फ्रांस फर्स्ट चैप्टर दैट लास्ट में ग्रेट ब्रिटेन की जो इंफॉर्मेशन दी है वो डालेंगे इसमें. इसमें बेटा आयरलैंड डालोगे, स्कॉटलैंड डालोगे, ठीक है? आयरलैंड को कैसे ब्रिटेन ने हथिया लिया, स्कॉटलैंड को कैसे हथिया लिया, ये दोनों चीजें डालो. ओके, नेक्स्ट. Explain any five factors. Which provoked the nationalism in Europe? Which provoked the nationalism in Europe? Next, last question of the chapter. What was Balkan issue? What was Balkan issue? Discuss its results. Discuss its results. Discuss its results. Hanji Kamal, unmute yourself. Please count how many questions total we have done now. Count karna zara.
हाँ मैंने मैम हाँ काउंट करे, कितने क्वेश्चन हो गए बेटा समीर, काउंट कर तू भी मैम, कितने मैम फोर हो गया, ये फिफ्थ है, ये फिफ्थ है क्वेश्चन, दिस इज द फिफ्थ मैम, काउंट कर दोबारा, आई एम वेटिंग, काउंट कर मैम, ये देखो, हाँ तो काउंट करना मैम, समीर अनम्यूट योरसेल्फ, यस मैम, यस बच्चा व्हाट डू यू वांट टू से, 15 का क्वेश्चन है, 15 क्वेश्चन, ठीक है, पुष्पिंदर अनम्यूट योरसेल्फ, मैम 15, कमल का फिफ्थ कैसे है ये, कमल अनम्यूट योरसेल्फ बेटा, 15, यस मैम, 15th क्वेश्चन, वी हैव डन 15 क्वेश्चन फ्रॉम वन चैप्टर, समीर पुष्पिंदर ऑल द स्टूडेंट्स आर सेइंग हियर, नंदनी के मिस हो गए क्वेश्चन, नंदनी आप ही नोट कर लीजिए मिस हो गए, ठीक है, सो कमल करो, वी हैव कवर्ड फुल चैप्टर विद इन 15 क्वेश्चंस, लॉन्ग आंसर्स ओनली, लॉन्ग मतलब 3 में भी वो आ सकते हैं, बट बहुत से 3 वाले मैंने करवाए नहीं है, जैसे जैकोबिन, जॉलवरिन, व्हाट वाज द रिएक्शन ऑफ द पीपल टू द फ्रेंच रूल, ठीक है, सो मेनी क्वेश्चन वी हैव नॉट डन अबाउट 3 मार्क्स, दीज आर द लेंथी क्वेश्चंस ओनली, अच्छा पुष्पिंदर अनम्यूट योरसेल्फ, यस मैम, पुष्पिंदर अगली बार जब तू क्लास में आए ना तो पुष्पिंदर सिंह लिखना ना, रामगढ़िया पुष्पिंदर नहीं, ठीक है बच्चा, ओके चलो गुड बॉय, अच्छा नाउ टेल मी वन थिंग, ऑल द क्वेश्चंस आर क्लियर टू यू, किसी क्वेश्चन में दिक्कत होगी, सबसे डिफिकल्ट क्वेश्चन बता इसमें, द मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन अमंग दीज 15, मैं हूं यहां, मुझे बता, आई विल हेल्प यू, द मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन, पुष्पिंदर अनम्यूट योरसेल्फ, मैम रोल ऑफ एरिस्टोक्रेसी एंड न्यू मिडिल क्लास, चलो ठीक है, ये तुझे डिफिकल्ट लगा, ओके बेटा नो प्रॉब्लम, ओपन योर बुक एट पेज नंबर 8, अब ये फिर चलने लग गया, टिक के बैठेगा तो है नहीं ये, हाँ जी पुष्पिंदर वीडियो ऑन करो, आंसर बताऊं, पेज 8 लास्ट पैराग्राफ, दिस इज एरिस्टोक्रेसी एंड नेक्स्ट पेज फर्स्ट पैराग्राफ, दिस इज न्यू मिडिल क्लास, 3 पॉइंट्स एरिस्टोक्रेसी एंड 3 पॉइंट्स मिडिल क्लास, एरिस्टोक्रेसी किंग एंड क्वीन दे वर फ्यू इन नंबर बट दे वर द डोमिनेंट क्लास, हाँ पुष्पिंदर मैम कैन यू रिपीट, नो आई विल नॉट रिपीट मैम, पेज नंबर 8 लास्ट पैराग्राफ एरिस्टोक्रेसी, नाउ पेज नंबर 9 फर्स्ट पैराग्राफ मिडिल क्लास, मैम पेज नंबर 9 फर्स्ट पैराग्राफ, यस फर्स्ट पैराग्राफ इन ईस्टर्न वाला है ना, इन वेस्टर्न वाला, वेस्टर्न पार्ट्स ऑफ सेंट्रल यूरोप, ओके it will be middle class, so make 3 points from aristocracy and 3 points from middle class, okay, fir bhi koi samajh nahi aayega whatsapp karna, I'll help you out, haan ji sameer beta I'm going to remove you, aap pehle jo kaam karna hai pehle wo nipta lo, hai na, yes समीर टेंसी हैज बीन रिमूव्ड, चलो नंदनी अनम्यूट योरसेल्फ,
टेल मी द इजी क्वेश्चन, सबसे इजी क्वेश्चन कौन सा इसमें फ्रॉम ऑल 15 क्वेश्चंस, टेल मी द इजीएस्ट वन. मैम यूनिफिकेशन वाले दोनों. हाँ वो हमने कितनी बार करे हैं, वो दोनों इजी है. बस उनको ये देख लेना स्टेप्स सारे हमें आती हैं, ठीक है, एंड दोज स्टेप्स शुड नॉट चेंज. वो जैसे हैं वो वैसे ही होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि पहले पहले हमारा आ गया कि विक्टर इम्यूनियल, देन हम लिख रहे हैं फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट. तो स्टेप्स मस्ट बी सेम. ओके चलो. हाँ नंदिनी बेटा. यस मम्मी एक बारी ब्रिटेन वाले क्वेश्चन के पॉइंट्स बता दो, उसके आंसर में क्या पॉइंट्स बनेंगे, पॉइंट्स की हेडिंग्स. ठीक है ठीक है ठीक है. ब्रिटेन वाला क्वेश्चन लो बेटा. ओपन योर बुक एट पेज नंबर 'cause I just told you to write Ireland and Scotland. दोनों इशू हम इसमें लिखेंगे. दोनों को अपने में मिलाकर ब्रिटेन बन गया था ग्रेट ब्रिटेन. पेज नंबर 21. नाउ समीर वॉन्ट्स टू एंटर अगेन बट आई विल नॉट अलाउ हिम. The strange case of Britain. Nandini, mila beta? Yes, ma'am. Haanji. From here, this is the answer. The model up to Irish, Welsh, Scot, Irish. This will be introduction. अच्छा उसके बाद दिया अगला केस बेटा स्कॉटलैंड का. And the first heading will be the Act of Union 1707. The Act of Union 1707. Scotland वाली सारी कहानी लिख देनी है कि स्कॉटलैंड ब्रिटेन को चाहिए था, जैसे तैसे करके पॉलिसीज बनाई और एक एक्ट पास किया 1707 का, और उसके अकॉर्डिंग स्कॉटलैंड ब्रिटेन के पास आ गया और ब्रिटेन ग्रेट ब्रिटेन बन गया. सेकेंड पॉइंट Ireland, last paragraph, page number 22. अब Ireland के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, उसकी किस्मत भी खराब थी, ब्रिटेन की नजर पड़ गई and easily क्या हुआ कि Ireland को ब्रिटेन ने अपने में annex कर लिया and after joining Ireland, Britain became Great Britain और strong हो गया. और स्कॉटलैंड आयरलैंड दोनों ब्रिटेन का हिस्सा बन गए, और जब हिस्सा बन गए तो ब्रिटेन जो मर्जी करे. लास्ट लाइन देखो रंदे उन्होंने लिखी है, द सिंबल्स ऑफ न्यू ब्रिटेन द ब्रिटिश फ्लैग यूनियन जैक द नेशनल एंथम गॉड सेव आवर नोबल किंग द इंग्लिश लैंग्वेज एक्टिवली प्रमोटेड. क्योंकि अब ब्रिटेन मालिक है तो जो ब्रिटेन चाहेगा वही कुछ होगा स्कॉटलैंड में और आयरलैंड में. सो इन दिस हाउ ब्रिटेन बिकेम ग्रेट ब्रिटेन. ठीक है चलो. नाउ एनी अदर डाउट. अच्छा की टर्म्स एक बार पढ़ लेना अच्छे से. हाँ जी पुष्पिंदर बेटा. यस बेटा वी हैव टू राइट लॉन्ग आंसर्स इन पॉइंट्स और वी कैन राइट इन पैराग्राफ. नॉट इन पैराग्राफ, इन हेडिंग्स एंड इन पॉइंट्स. नॉट इन पैराग्राफ, ठीक है. पैराग्राफ में प्रेजेंटेशन इतनी अच्छी नहीं जाती है एंड देन मार्क्स विल बी डिडक्टेड. राइट चलो. एनी अदर क्वेश्चन, एनी अदर डाउट. शो मी थम्स अप इफ दीज 15 क्वेश्चंस क्लियर टू यू. थैंक यू कमल, आरुषि, नंदिनी. Waiting for Pushpinder and Tanish. Clear questions. फिर भी कोई doubt होगा तो मुझे WhatsApp कर देना. I'll send you the answer. और I'll clear one more time to you. Okay, these 15 questions very very important. So revise again and again. Now I'm going to wind up the class and wish you very all the best. Thank you for joining. And कोई दिक्कत हो तो you can ask me. Thank you very much, बेटा. God bless you.